सो गुड मॉर्निंग एवरी वन। टूडे वी विल स्टार्ट आर न्यू बुक मोमेंट्स चैप्टर नंबर 1 द लॉस्ट चाइल्ड एंड द राइटर नेम इज मुल्कराज आनंद। सो फर्स्ट ऑफ ऑल टूडे वी विल डिस्कस अबाउट द इंट्रोडक्शन एंड समरी पार्ट ऑफ दिस चैप्टर। सो नाउ लेट्स कंटिन्यू विद द चैप्टर नंबर 1 द लॉस्ट चाइल्ड। सो द लॉस्ट चाइल्ड इज रिटन बाय मुल्कराज आनंद। ही वॉज एन इंडियन राइटर इन इंग्लिश is well known for his the depiction of Indian society. So the lesson, the lost child vividly depicts Indian rural village with all his charm, pomp and gaiety, especially during the festive season. So the main theme in this lesson is a child's agony and desperate cry when he is suddenly lost in a crowd. तो ये जो कहानी है इसकी जो main theme क्या है, एक बच्चे का गुस्सा या विद्रोह और डेस्परेट क्राई जब वो अचानक से एक मेले के दौरान खो जाता है भीड़ में एंड रियलाइजेज और उसे महसूस होता है दैट ही डजंट हैव द वार्म प्रोटेक्शन ऑफ हिज पेरेंट्स, कि उसके पास उसके माता पिता की डजंट वार्म प्रोटेक्शन नहीं थी, दैट्स वाई ही हैज लॉस्ट, इसलिए वो मेले में खो गया। द चाइल्ड साइकोलॉजी इज वेरी इफेक्टिवली पोर्ट्रेड थ्रू दिस सिंपल इंसिडेंट बाय द ऑथर। और उस बच्चे की जो साइकोलॉजी है वो बहुत ही इफेक्टिव वे में पोर्ट्रेट की गई है एक सिंपल इंसिडेंट में विद बाय द ऑथर, हमारे लेखक मुल्कराज आनंद के द्वारा। सो नाउ लेट्स कंटिन्यू विद द समरी पार्ट ऑफ दिस चैप्टर। सो द स्टोरी लॉस्ट चाइल्ड बाय मुल्कराज आनंद डिस्क्राइब्स हाउ हे लिटिल चाइल्ड वॉज लॉस्ट इन द क्राउड ऑफ ए विलेज फेयर। वन डे ऑन द डे ऑफ स्प्रिंग फेस्टिवल ए लार्ज क्राउड ऑफ ब्राइटली ड्रेस्ड पीपल केम आउट ऑफ द लेन्स एंड एलीज ऑफ ए टाउन एंड हेडेड टूवर्ड्स द विलेज फेयर। अमंग देयर वॉज ए हैप्पी लिटिल बॉय फॉलोइंग हिज पेरेंट्स। द लिटिल बॉय लेफ्ट बिहाइंड हिज पेरेंट्स एज ही वॉज अट्रैक्टेड बाय द टॉयज डिस्प्लेड इन द शॉप ऑफ द फेयर। ही वॉन्टेड टू हैव ए टॉय बट ही रिसीव्ड an angry look from his father and his kind hearted mother asked him tenderly to see what was before him. Then he began to sob as his desire was not fulfilled by his parents. Soon they came into a vast stretch of mustard fields filled with yellow flowers stretching into miles like a rippling yellow river. The little boy's eyes were filled with delight and amusement looking at the beautiful natural scenery. The child's joy knew no bounds. He left the footpath and entered into the mustard field and began to chase butterflies and dragonflies and tried to catch them. His mother warned him not to go far away and asked him to be with them. He joined his parents and walked along with them side by side, but again left them being attracted by a number of little worms and insect. He was once again called back by his parents who were sitting on the edge of a well in a grove. They were seated under a huge banyan tree which stretched its branches over smaller trees such as the jack, चंपक एंड गुलमोहर। वैन द चाइल्ड वॉज मूविंग टूवर्ड्स हिज पेरेंट विद कैपर्स अंडर द बैनियन ट्री ही लॉस्ट हिज वे एंड फाउंड हिमसेल्फ इन द फेयर अगैन। इन द फेयर द चाइल्ड वॉज अट्रैक्टेड बाय द क्राइज ऑफ ए स्वीट मैट सेलर हिज माउथ वॉटर्ड फॉर द बर्फी विच वॉज हिज फेवरेट। ही न्यू वेरी वेल दैट His desire would not be fulfilled, yet he spoke of it in a whisper, then moved on without waiting for an answer. Then he came across flower seller, a balloon seller, and a snack charmer who was playing on a flute before a snack, but the child had to pass on knowing that his parents were not ready to fulfill his desires. At last he came to a place which attracted him the most. It was a roundabout. He watched it going round and round with merry band of men, women and children on it.
As soon as it stopped, he boldly asked his parents for the pleasure of a ride on the roundabout. There was no answer from his parents. He turned round to see his parents, but his parents were nowhere. Upon finding himself alone, bereft of his parents, he ran here and there with no respite in sobbing. His turban came off and clothes became shabby with sweat and dust. He tried to find his parents, but who were busy in laughing, jesting and moving all around. Tired of running, the little boy stood sobbing for some time and then started running again. He ran desperately through people's legs, crying mother, father at the door of the temple. The crowd was so thick that he was knocked down and was about to be trampled when he was picked up by a man in the crowd. The man came out of the crowd with the boy and asked him whose boy he was. The child only cried bitterly, saying that he wanted his father and mother. The kind-hearted man tried to console the child by offering him a ride on the roundabout, but the child repeatedly cries for his parents. Next, the man took him to the snake charmer, but he refused to listen to his flute. Then he offered to buy him the bright-colored balloons. Finally, the man tried to console him with some sweets, but all his efforts failed. The child only sobbed, "I want my mother, I want my father." So this was the complete summary part of this chapter, number one in English. Now listen this short story in a summary way in Hindi. ये जो कहानी है द लॉस्ट चाइल्ड, ये मुल्खराज आनंद द्वारा लिखी गई है और ये वर्णन करती है कि किस प्रकार एक छोटा सा बच्चा गांव में मेले की भीड़ में खो गया। एक दिन बसंत ऋतु के त्यौहार पर भारी भीड़ चमकीले वस्त्रों से सुसज्जित कस्बों की सड़कों और गलियों से निकलकर गांव में लगने वाले मेले की ओर बढ़ रही थी। उनके मध्य एक खुशहाल छोटा बालक अपने माँ बाप के पीछे चल रहा था। एक छोटा सा लड़का उनके पीछे रह जाता है क्योंकि उनकी दुकानों पर प्रदर्शन हेतु रखे हुए खिलौनों की ओर वह आकर्षित हो गया। वह खिलौने लेना चाहता था, लेकिन उसके पिता की क्रोध भरी दृष्टि को उसने देखा और उसके दयालु हृदय वाली माँ ने उससे कोमलता से कहा कि वह अपने सामने देख कर चले। फिर वह सिसकने लगता है क्योंकि माता पिता उसकी इच्छा पूरी नहीं करते हैं। शीघ्र ही वह दूर तक फैले हुए सरसों के खेतों में प्रविष्ट हो जाता है। वहाँ पीले फूलों से भरे हुए मीलों तक पीली नदी की लहर के समान वो खेत प्रतीत होते हैं। छोटे लड़के ने जब ये दृश्य देखा तो उसकी आंखें सुंदर प्राकृतिक दृश्यों को देखकर बहुत खुश हो गई और वह प्रसन्नता से लड़का भर गया। बच्चे की प्रसन्नता की कोई सीमा नहीं रही और उसने उस रास्ते को छोड़ा और सरसों के खेत में घुस गया। तितलियों और लंबे लंबे कीटों का वह पीछे करने लगे जहाँ तक संभव हो सका। उसकी माँ ने उसे अधिक न दूर जाने की चेतावनी दी और उसके साथ चलते रहने को कहा, लेकिन वह माता पिता के साथ आ गया और उनके अगल बगल में चलने लगा, लेकिन छोटे छोटे जो कीट पतंगों की आकर्षित होकर अपने माता पिता को उसने फिर से छोड़ दिया। उसके माता पिता जो बगीचे में स्थित एक कुएं के किनारे बैठ गए और जब उन्होंने उसे पुकारा तो बरगद के बड़े से पेड़ के नीचे बैठ गए जिसकी शाखाएँ वृक्षों के ऊपर इस तरह से फैली हुई थी जैसे जैक, चंपक और गुलमोहर के पेड़ फैले रहते हैं। जब बालक माता पिता के चारों ओर कलियों के साथ जो कि बरगद के पेड़ के नीचे थी जहाँ वह रास्ता भटक गया, वह उनको पुनः मेले में मिल गया। एक बार वह उस आश्चर्यजनक मेले में आ गया। मेले में बालक मिठाई वालों की चिल्लाहटों से आकर्षित हो गया। बर्फी को देखकर तो उसके मुंह में अचानक से पानी आ गया क्योंकि वह उसकी मनपसंद मिठाई थी। वह अच्छी तरह से जानता था कि वह उसकी इच्छा पूरी नहीं होगी, फिर भी उसने फुसफुसाती हुई आवाज़ में मिठाई के लिए कहा और बिना उत्तर की प्रतीक्षा किए हुए वह आगे बढ़ गया। अब वह फूल विक्रेताओं को, गुब्बारे बेचने वालों को और सपेरे के पास गया जो कि सांप के आगे बांसुरी बजा रहा था। लेकिन बालक को आगे बढ़ना पड़ा यह जानने पर कि उसके माता पिता उसकी इच्छा को पूरा करने के लिए तैयार नहीं होंगे। तो अंत में वो एक ऐसे स्थान पर पहुंचा जिसने उसे सबसे ज़्यादा आकर्षित किया। वह था एक चक्करदार झूला। वहाँ कुछ पुरुषों के समूह महिलाओं और बच्चों को खुशी से उस गोल गोल गोले पर झूले पर घूमते हुए उन्हें देखता रहा। जैसे ही वह झूला थमा, साहसपूर्वक उसने अपने माता पिता से झूले का आनंद लेने के लिए कहा।
उसकी माता की ओर से उसे कोई उत्तर नहीं मिला। उसने अपनी माता को देखने के लिए घूमा, लेकिन उसके माता पिता कहीं भी दिखाई नहीं दिए। स्वयं को अकेला और माता पिता से बिछड़ा हुआ पाकर वह बिना विश्राम किए हुए सुबकते हुए इधर उधर दौड़ता रहा। उसकी पगड़ी उतर गई, उसके कपड़े पसीने और धूल से सन गए। उसने अपने माता पिता को ढूंढने का भरसक प्रयास किया, उन लोगों से जो कि हंसने में मजाक करने में उसके चारों तरफ घूम रहे थे। जब लड़का दौड़ते दौड़ते थक गया तो वह सुबकते हुए एक समय तक खड़ा हो गया, पुनः दौड़ने लगा। और जब बेहताशा लड़का दौड़ते हुए थक गया, कभी वह पुरुषों के टांगों के बीच में से निकल कर माँ पिताजी कहकर चिल्लाता, तो कभी मंदिर के प्रवेश द्वार पर इतनी घड़ी भीड़ थी कि वहाँ पर वह भीड़ के द्वारा नीचे गिरा दिया गया और पैरों से कुचला ही जाने वाला था कि तभी एक व्यक्ति के द्वारा उसे ऊपर उठा लिया गया। व्यक्ति भीड़ में से निकलकर बालक को साथ लेकर निकला और उससे पूछा कि वह किसका लड़का है, तो उसने वह बालक फूट फूट कर रोया। उसने अपने केवल यही कहा कि मुझे मेरे माता पिता चाहिए। तो दयालु व्यक्ति ने चुप कराने के लिए झूले पर सवारी करने का आग्रह किया, किंतु बालक ने अपने माता पिता के लिए अपना रोना जारी रखा। आगे व्यक्ति सपेरे के पास ले गया, लेकिन बांसुरी सुनने से भी उसने इनकार कर दिया। फिर उस व्यक्ति ने रंगों वाले गुब्बारे दिलाने की पेशकश की, लेकिन उस बच्चे ने उन गुब्बारों को लेने से भी इनकार कर दिया। अंत में उस व्यक्ति ने उस बालक को मिठाई देकर चुप कराने का प्रयास किया, लेकिन उसके सारे प्रयास विफल रहे और केवल उसकी सिसकियां भरी और कहा, मुझे मेरी माँ चाहिए और मुझे मेरे पिताजी चाहिए। सो दिस वॉज द कम्प्लीट समरी पार्ट एंड इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ द चैप्टर नंबर 1, द लॉस्ट चाइल्ड। इन द नेक्स्ट क्लास वी विल कंटिन्यू विद द टेक्स्ट पार्ट एंड एक्सप्लेनेशन पार्ट ऑफ द सेम चैप्टर। इफ़ यू हैव एनी डाउट और एनी कन्फ्यूजन इन दिस पार्ट, देन यू कैन कॉन्टेक्ट टू मी ऑन माई पर्सनल नंबर। टिल देन, थैंक यू वेरी मच।